सम्बलपुर 700 बोतल कफ सिरप जबत होईछि। अईठापाली थाना अंचल रेड करी विपुल परिमाण कफ सिरप जबत करने सहित 3 जन को गिरफ्त कर पुलिस। गिरफ अभियुक्त माने कंटेईपाली और मानेश्वर अंचल होता सूचना। 5टी बैग रे कफ सिरप चलाण करथिला अभियुक्त एनडीपीएस आईन अनुसार ये मामला रुजु करी सेमानकु बांधिबा सहित अधिक तदंत चलाइछि पुलिस। सम्बलपुर 700 बोतल कफ सिरप जबत होईछि। अईठापाली थाना अंचल रेड करी विपुल परिमाण कफ सिरप जबत करने सहित 3 जन को गिरफ्त कर पुलिस। गिरफ अभियुक्त माने कंटेईपाली और मानेश्वर अंचल होता सूचना। 5टी बैग रे कफ सिरप चलाण करथिला अभियुक्त एनडीपीएस आईन अनुसार ये मामला रुजु करी सेमानकु बांधिबा सहित अधिक तदंत चलाइछि पुलिस।